अभी कुछ भी नहीं खुला हुआ। तूने मुझे 9 बजे उठा दिया है। 9 बजे कौन सी दुकानें खुली होती हैं? हर चीज़ बंद है। तेरे ड्रामे नहीं ख़त्म होते। लेकिन जिससे हम टायर डलवाते हैं उसकी दुकान खुली हुई है, खुली हुई है, खुली हुई है। नींद बड़ी आ रही है। चलो गाला कट्टन का बड़ा दिल कर रहा है। मैं सुबह 5 बजे सोया हूँ। मेरा क्या कसूर है? कट। दुकानदार ने कहा कि बैठ जाए 5 मिनट, तो अभी बैठे हुए हैं, बैठे ही हुए हैं यार, क्या करें। तो शॉप ओपन कर रहे हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, फिर सिलेक्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन से अच्छे वो डलवाएंगे। ये भाई साहब को मैंने कहा भी था कि रात को सो जाओ, सोते ये नहीं है, फिर कहते हैं कि दूसरे बंदा आपको डिस्टर्ब करता है। ऐसे नहीं होता, आपको जल्दी सोना चाहिए। ताकि ये देखें, सारी रात यही काम करता रहा, फिर वही कर रहा है, फिर कहते हैं कि दूसरे बंदे को नहीं सोने देते। यार आप क्यों नहीं सोते यार? आपको क्या यार तू अपना काम करना मेरा भाई। भाईजान और यार बंद कर की बगैर थी ये यार, बंद कर। अजीब बंदा है यार तू। यार गल तो सब कुछ नहीं। भाईजान केड़े टैक्स रखी? और यार सुबह सुबह तू उठा लिया, अजीब ड्रामेबाजी कर रहे हैं। भाईजान टायर भाई 3 देखे ने, ਹੁਣ ਯੋਕੋਹਾਮਾ ਦੇ ਪਵਾ ਕੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਬਸ ਕਰੋ, ਯੋਕੋਹਾਮਾ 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 ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। भाईजान योकोहामा तो आ रहे हैं। पहले वाली नहीं सही। नहीं ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚਾਬੀ ਲੈ ਜਾਓ ਤੇ ਜਾਓ, ਚਲਾਓ, ਜਾਓ ਜਾਓ ਜਾਓ। ਅਜੀਬ ਬੰਦਾ ਹੈ यार तू। और एक्टिंग बंद कर, इन्हें ही मत कर। भाईजान टायर हो गए सिलेक्ट, योकोहामा योकोहामा योकोहामा। अच्छा ठीक है, ठीक है। तो अभी टायर चेंज हो गए फाइनली, और अभी वापस जा रहे हैं बाकी काम करवाने। और देख आंधी से सारा ही उड़ गया। तूफान आया था, तूफान आया था, वो फ्लेक्स वगैरह ही उड़ गई, PS हो गई। PS गया, बाकी बच गया। भाई रश शुरू हो गया। ये देख, अब सही नज़र आ रहा है। तो अभी हम फाइनल रिव्यू लेने के लिए इस वक्त सनाद भाई को स्पेशल बुलवाया कि वो गाड़ी को चलाएं और रिव्यू दें। ताहिर भाई साथ भाई हैं जी, मेरे प्यारे भाई, मेरी जान-मन। तो सनाद भाई बताएं। बहुत अच्छे टायर है, स्मूथ ड्राइव हो गई है भाई गाड़ी। नहीं डलवाया, ड्राइव हो गई है गाड़ी की। अब अभी इसकी हम रहेगी ब्रेक हाँ। डिस्क वगैरह, अब वो चेंज कराएंगे गाड़ी की, उसके बाद इसकी ब्रेक भी स्मूथ हो जाएगी।
बाकी गाड़ी सही है ना? गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है, बस बहुत अच्छी।